ओए दारूबाज, पीछे क्या देख रहा है? इधर देख, मुझे बड़े शौक से पीता है ना। तुझे दिखाऊं मैं कैसे बनती हूँ, और तू निकल। तुम्हें लगता है मैं कोई प्रीमियम ड्रिंक हूँ? मैं तो सड़े हुए अनाज और फलों का वो रस हूँ जिसे फंगस खाकर उगलती है। मेरा असली नाम इथेनॉल है, वही केमिकल जो गाड़ियों के इंजन साफ करने के काम आता है, और अब ये तुम्हारे लिवर को गला रहा है। मैं खून के जरिए तुम्हारे दिमाग में घुसता हूँ, तुम्हारे सोचने की ताकत छीन लेता हूँ। जब तुम्हारे हाथ कांपने लगते हैं ना, तब असली मजा मुझे आता है। तो बनाओ अपना पैग, पियो मुझे और अपनी जिंदगी और परिवार को इस गिलास में डुबा दो। और टैग करो अपने बेवड़े दोस्तों को जो बोलते हैं मुझे चढ़ती नहीं है। पार्ट 7 के